Hello guys, this is Speedy Parth and welcome back to my YouTube channel and आप लोगों को काफ़ी सारा प्यार मिला मेरे प्रीवियस वीडियो पे। SP is back, Speedy Hunt will start। जैसा कि अभी लॉकडाउन अनलॉक 1.0 चल रहा है तो उसके चलते हमें थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल रहा है कि हम इधर से उधर मूव हो सके, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन पूरा खुलेगा एंड आई एम श्योर थोड़े टाइम में ये कोरोना का वैक्सीनेशन भी आ जाएगा, उसके बाद द राइड्स विल स्टार्ट। एंड जैसा कि प्रीवियस वीडियो में आपने देखा टायर फ्लैट था, एक्चुअली उसका रीज़न ये है कि काफ़ी टाइम से गाड़ी बैठा हुआ था। एंड अभी मैं आया हूँ अपोलो के टायर शॉप पे अपोलो अल्फा R1 का टायर लगाने। अपने पीछे वाला टायर जो है स्पायरो का मैं आपको दिखाऊंगा। ये है इसका बैक टायर, कम्प्लीटली फ्लैट हो चुका है, काफ़ी जगहों पे कट चुका है। तो अभी ऐसा करेंगे कि आज हम आपको दिखाएंगे कि नौगांव में ही कैसे मैंने टायर को चेंज किया एंड देन उसके बाद हम जाएंगे एक उसको सरप्राइज़ रखते हैं। और वो मशीन टाइट किए गए थे क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने सर्विस किया था तो पूरा गाड़ी टाइट हो गया। तो ये बंदा काफ़ी स्ट्रगल कर रहा है उन नट बोल्ट्स को खोलने के लिए। जो काम लाइक 10 मिनट का है, पिछले आधे घंटे से भी ज़्यादा बंदा वही ट्राई कर रहा है कि देखते हैं क्या होता है। मैं वापस आप लोग को दिखाता हूँ शॉट। और यहाँ आसपास में कुछ ऐसा है नहीं कि जब दिखाया जाए। हाँ, एक चीज़ है जो मैं दिखा सकता हूँ। हमारे यहाँ पे एक PVC कंस्ट्रक्शंस करके है जो काफ़ी फेमस है नॉर्थ ईस्ट में। एंड PVC का ऑफिस राइट मेरे सामने ही है। PVC कंस्ट्रक्शंस में आप अपने गाड़ी को मॉडिफाई कर सकते हैं, बॉडी पार्ट्स बनता है। और अगर कोई इंटीरियर भी अगर चेंजेस करना चाहता है तो मेरे कुछ दोस्तों ने किया हुआ है, तो अगर इंटीरियर चेंज करना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और काफ़ी रीज़नेबल रेट्स में देते हैं। जैसे कि मैंने अपने दोस्तों से बात किया था, PVC का जो कंस्ट्रक्शन है वो रीज़नेबल रेट्स में ही काम कराती है एंड उनका काम काफ़ी रिलायबल है। तो ये है लखनऊ का एरिया जो इट्स नॉट ए पॉश एरिया लाइक, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे गैरेजेस हैं और ऑटोमोबाइल वर्कशॉप्स यहाँ पे है ज़्यादा। आज थोड़ा सा मैं डाइसी हो रहा हूँ क्योंकि बंदा बहुत टाइम लगा रहा है नट्स बोल्ट्स को खोलने में, लगाने में। एंड इट्स 4 o'clock ना, मुझे पता नहीं है। उसके बाद मुझे एक जगह जाना भी था जैसे मैंने आपको बताया था। अब आधे घंटे के अंदर अगर यहाँ से निकल गया तो ठीक है, नहीं तो मेरा बैंड बजने वाला है आज।
टायर लग चुका है एंड हाँ थोड़ा टाइम लगा, सारी चीज़ें उन्होंने एडजस्ट किया और उसके बाद टायर को फिट किया गया है और फाइनली इट विल फिट्स ऑन द बाइक एंड उसके बाद विल बी रेडी टू गो टू आवर नेक्स्ट ड्राइव फॉर द डे। यार कभी कभी ऐसी गलतियाँ हो जाती है ना, ऐसी गलतियाँ हो जाती है जो पूरे ब्लॉक को बर्बाद कर देती है। आज ऐसा ही कुछ होने वाला था। मैं तब से बोले जा रहा हूँ अल्फ़ा R1, लेकिन द टायर्स आर ट्यूबलेस अपोलो अल्फ़ा H1 टायर्स और इसका ग्रिप काफ़ी अच्छा है एंड जैसे कि मैंने स्टडीज़ में देखा है और रिव्यूज़ में भी देखा हुआ है, इसका वेट कंडीशन डेफिनेटली मैं चेक करूँगा क्योंकि मुझे कॉर्नरिंग एंड वेट कंडीशन में बेटर परफॉर्मेंस चाहिए किसी भी टायर से, क्योंकि नॉर्मल रोड कंडीशंस में तो मैं चला लेता हूँ लेकिन मुझे गाड़ी चलाती है जब ये वेट कंडीशन होता है या फिर मुझे कॉर्नरिंग करना होता है तो उस टाइम टायर्स का अच्छा होना बहुत इम्पॉर्टेंट है मेरे लिए। सो अपोलो अल्फ़ा H1 टायर्स, गलतियाँ होती है, क्या कर सकते, कभी कभी हो जाती है, हमसे भी इंसान है, करना पड़ता है। कुछ ना कुछ तो एक्टिविटीज मिलना ही था ना यार। देखो हमें क्या मिल गया, एक अजूबा रोड पे ऐसी हरकतें कर रहा था।
কি কোৱা ৰঙালীনা জ্বলি আছে আৰু কি জ্বলি আছে আৰু এই মজা মজা পাৰিব ল'ৰা ভৱিষ্যত আছে কেমেৰা বিষয়ে শিকি লৈছে হাতখন ধুই লওঁ যিহেতু বহুত ঘূৰি আহিছোঁ হয়নে ল'ৰা হাতখন ধুই লওঁ ধুই লোৱাটো ভাল वेल द लोकेशन हैज़ चेंज्ड एंड हम लोग पहुँचे एक ऐसे लोकेशन में जहाँ पे हम सोच रहे हैं अपना म्यूज़िक वीडियो शूट करने का। तो यहाँ पे एक रिजॉर्ट है, एंट्रेंस तो आपने देख ही लिया है, काफ़ी खूबसूरत जगह है। हम लोग अभी अंदर जाने वाले हैं और मेरे साथ है दो धुरंधर। हाँ, तो मेरे साथ है आज गौरव जो हमारे गाने में म्यूज़िक कर रहा है और जो इस गाने का सिंगर है वो है अमरज्योति कश्यप। हाय। तो हेलो, हम तीनों आज जा रहे हैं, आए हैं इस लोकेशन को ढूंढने के लिए। तो चलिए अंदर चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं इस जगह को। नज़ारा देखते हैं अंदर में क्या है। सिनेमैटिक शॉट्स देने वाला हूँ फिलहाल एंड हम फिर से मिलेंगे एक दूसरे ब्लॉग पे जल्द ही एक दूसरे दिन। आज थोड़ा दाइसी था, थोड़ा मस्ती मजाक भी था, बाइक को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था खोलने में, तो मैं थोड़ा टेंशन में चला गया था, तो वहाँ पे ब्लॉग अच्छा नहीं बना।